मेरा दोस्त प्रदीप ये पानी से टुटवा रहा है और इधर उधर भाग रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा है और हम लोग यहाँ पर मतलब फील्ड में थे। ये हम लोग का फील्ड और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा पानी का बरसात हो रहा है। आप जैसे कि देख सकते हैं वहाँ पर पानी हम लोग भी भीग रहे हैं यहाँ पर। और ये देख सकते हैं बाइक का हालत पूरी तरह से भीग चुका है। और मैं आपको आगे का जो लोकेशन है वो दिखा रहा हूँ कि कैसे मतलब आगे का दिख रहा है। यहाँ मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरे फेस में भी कुछ पानी का जो बूंद है तो वो आपको दिखाई मिलता है। और मैं आगे की तरफ फील कर सकते हैं कितना ज़्यादा पानी है। ओह माय गॉड, बाप रे, बहुत ज़्यादा पानी गिर मतलब एकदम लग रहा पूरी तरह से भीग ही जाएगा यार। ये मेरा दोस्त प्रदीप ये पानी से टुटवा रहा है और इधर उधर भाग रहा है कहीं भीग ना जाए। ये इधर देखिए, इधर गजब गजब का मतलब जिसको बोलते हैं बारिश, मतलब गजब का बारिश दिखाई मिल रहा है। और देखिए यहाँ पर बर्दी बदले कोशिश कर रहा है और वहाँ हम लोग के सर जी है ये दिखा रहे जूम करके। सर जी लोग वहाँ पर पूरा पानी का मजा ले रहा है। मजा आ गया मतलब पानी का मजा। तो गाइस पानी से बचने का कोशिश कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर पानी से बचने का कोनो उपाय ही नहीं लग रहा। गजब गजब मतलब ठीक है पूरे तरह देख सकते हैं हम मतलब जितने भी हम लोग का दोस्त है। ये है हम लोग के कृष्णा जी, ये मिथुंजय भैया आप जानते हैं सॉरी सर, ये मिथुंजय है और ये है प्रदीप। ठीक है, हम लोग मतलब सबको फील्ड में आए हुए थे मस्ती करने के लिए और यह मस्ती के चक्कर में बारिश में बहुत ही ज़्यादा मस्ती हो गया। और अभी फिलहाल बारिश हो रहा है और हम लोग पूरी तरह से भीग चुके ऊपर से लेकर नीचे तक। देख सकते हैं मेरा कंडीशन क्या है। और अभी भी फिलहाल बारिश ख़त्म नहीं हुआ है। इधर देख सकते हैं पूरा बारिश गिरा, पूरा बारिश। और इसके बाद जैसे बारिश छूटती है हम लोग मतलब घर के लिए प्रस्थान करेंगे। तब तक भी अभी जो ये ब्लॉग जो पानी है वो फिलहाल हल्का फुल्का छूटा हुआ है। और मैं आपको आगे तरफ से जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सूरज उग चुका है यहाँ। और लेकिन फिर भी थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का जो पानी का बूंदे है वो अभी भी थोड़ी थोड़ी गिर रही है। ये पूरा मार्केट है और जो अभी एटमॉस्फेयर है वो फिलहाल सही हो गया। इसके बाद हम लोग जाने वाले हैं घर। और इसके बाद कितना जिससे पूछते हैं कि मतलब इनका एक्सपीरियंस कैसा रहा। बढ़िया एक्सपीरियंस रहा, बहुत पानी पड़ा, बहुत अच्छा बारिश हुआ और बहुत ज़ोरदार बारिश हुआ। हम सारे भाई लोग पानी में भीगे और खूब मस्ती किए। लास्टली आज एक सीमेंट दुकान है वहाँ पे रुके हुए हैं अभी। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि आप लोगों के लिए इतने पानी में भीग के अपने फ़ोन को रिस्क में डाल के आप लोगों के लिए ये वीडियो शूट किया गया है। हाँ, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो बस ये आपका रेस्पॉन्सिबिलिटी बनता है। जब हम लोग आपके लिए इतना कुछ कर सकते हैं तो आप भी थोड़ा सा कुछ करें। आप भी थोड़ा सा कुछ कर ही सकते हैं। ठीक है, थैंक यू। तो आज की वीडियो हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं और लास्ट में हम लोग जो कृष्णा जी है उनको ड्रॉप कर देंगे और इसके बाद हम लोग इस ब्लॉग को कंप्लीट करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो कृष्णा भैया वो हमको यहाँ पर ड्रॉप कर चुके हैं और इसके बाद ये यहाँ से निकलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं। ओके गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। ठीक है।